होगा अगर मैं गिरगिट को नीले कलर पे रखूंगा तो ये अपना कलर बदल के नीला कर लेगा। तो ये है गिरगिट, और मैंने बहुत लोग के मुंह से सुना है कि गिरगिट जिस भी चीज पे बैठता है तो वो अपना कलर बदल के वैसा ही कर लेता है। अब इस लंबी पूंछ वाले गिरगिट को कलर बदलने के लिए इसे गुस्सा दिलाना या फिर इसे डराना होगा, इसलिए मैंने इसे डराने के लिए पूंछ पकड़ के बाहर निकाल लिया। और भाई इसके मुंह के पीछे डायनासोर जैसी स्पाइक देखकर मुझे ही डर लगने लगा। फिर मैंने इसको नीले होली कलर पे बिठा के 5 मिनट तक छोड़ दिया। और अगर अब इसने अपना कलर नहीं बदला तो गिरगिट और छिपकली को एक ही डिब्बे में करके लड़ाई करवा दूंगा। और भाई तुम यकीन नहीं करोगे, 10 मिनट बाद भी इसने अपना कलर बिल्कुल भी नहीं बदला।